हमारे साथ जुड़ गए हैं आजसू पार्टी के केंद्रीय महासचिव अशोक गहलोत जी। अभी अभियान चलाया जा रहा है शिक्षित बेरोजगार युवाओं का डाटा, जिसके बारे में बताएंगे सर। आज आजसू पार्टी का जोरी प्रस्तावित प्रखंड में प्रखंड स्तरीय एक बैठक किया गया और पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष आदरणीय सुदेश महतो जी ने एक अभियान पूरे झारखंड में छेड़ा है कि ये जो सरकार अभी है, पिछले सरकार, अभी वर्तमान सरकार यहाँ के शिक्षित बेरोजगार युवाओं से वादा किया था कि हमारी सरकार आएगी तो हम 5 लाख सरकारी नौकरी देंगे। लेकिन आज के डेट में युवा जो बेरोजगार है रोड और सड़क पर है। तो आजसू के लोगों ने ये ठाना है कि हर विधानसभा में, हर गांव में, हर पंचायत में जितने भी शिक्षित बेरोजगार युवा लोग हैं उनका बायोडाटा कलेक्ट हम लोग कर रहे हैं, डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। ये अभियान आज हम लोग जोरी से शुरुआत किया चतरा विधानसभा में। जो लोग इंटर, पोस्ट ग्रेजुएट, बीए किए हुए हैं, एमए किए हुए हैं, एमएससी किए हुए हैं, आईटीआई किए हैं, बीएड किया हुआ है, बीटेक किया हुआ है, डिप्लोमा किया हुआ है, चाहे एनएम की हुई है, हमारी दीदी बच्ची लोग है, ऐसे लोगों को हम लोग डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। और आने वाला दिन में 1 लाख युवाओं का भीड़ रांची में आदरणीय सुदेश महतो के नेतृत्व में वहां एकत्रित होंगे और लाखों के संख्या में ये जो बायोडाटा कलेक्ट हुआ है उनको हम लोग मुख्यमंत्री को देने का काम करेंगे, बताने का काम करेंगे कि आपने जो वादा किया था कि 5 लाख शिक्षित युवाओं को हम सरकारी नौकरी देंगे, लेकिन कहाँ है नौकरी? ये तो कागज के पन्नों पे। हम आपको बता रहे हैं कि इतना रोजगार, बेरोजगार लोग पड़े बैठे हुए हैं करके। इन्हीं चीजों को लेकर के आज डाटा संग्रहण का कार्यक्रम जोरी प्रस्तावित प्रखंड में हम तमाम आजसू के पदाधिकारी लोग कर रहे हैं। गहलोत जी, ये बताइएगा, बुजुर्गों को वृद्धा पेंशन मिलता है, महिलाओं को विधवा पेंशन, किन्हीं को वृद्धा पेंशन मिलता है, और महिला लोग को जो अभी चला है जो 20 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक मैया योजना के तहत पैसा दिया जा रहा है, लेकिन युवा बेरोजगार हैं उनको क्या मिलेगा? तो ये तो आप सरकार से पूछिए, उनसे ये प्रश्न तो आप सरकार से उनसे पूछिए कि आप मैया सम्मान योजना के तहत में जो महिलाओं को सशक्तिकरण के लिए आप दे रहे हैं, तो युवा बेरोजगार को क्या दे रहे हैं? वो कह रहे हैं कि नौकरी हम दे रहे हैं, तो नौकरी कहाँ दे रहे हैं भाई? यहाँ तो सब पढ़ लिख के बेरोजगार बैठे हुए हैं। वही चीज तो हम करना चाह रहे हैं और उनको बताना चाहते हैं इस बायोडाटा के माध्यम से कि इतने हजारों हजार नहीं, लाखों की संख्या में आपके यहाँ युवा बेरोजगार लोग पढ़े हुए हैं, बैठे हुए हैं लोग तो पढ़ लिख करके। इनके बारे में क्या सोच रहे हैं? हम इन चीजों को डाटा उनको देने का काम करें। आप देख रहे हैं झारखंड न्यूज नंबर 1।